झारखंड के जमशेदपुर और चक्रधरपुर में शनिवार सुबह भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। जानकारी के अनुसार जमशेदपुर में यह भूकंप सुबह 9:12 में आया और इसकी तीव्रता 4.3 मापी गई है। स्थानीय निवासियों ने जमीन में हलचल का अनुभव किया और कई लोग अपने घर से बाहर निकल गए। भूकंप के बाद किसी भी प्रकार के नुकसान की जानकारी अभी तक प्राप्त नहीं हुई है। यह भी ज्ञात नहीं हुआ है कि भूकंप का केंद्र कहां था। बता दें कि जब भूकंप के झटके महसूस किए जा रहे थे, तब जमशेदपुर और आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों में भूकंप के कारण चिंता का माहौल बना हुआ था, लेकिन वर्तमान में स्थिति सामान्य बताई जा रही है। स्थानीय लोगों ने बताया कि भूकंप के झटके थोड़े तीव्र थे। विशेषज्ञों का कहना है कि इस तरह के भूकंप झारखंड क्षेत्र में कभी-कभी होते हैं, लेकिन इसका असर सीमित रहता है।